سلیم و خاتم نبیین ابی القاسم محمد و علی طیبین الطاهرین المعصومین. سب مل کے اپنے آقا کے ظہور کی دعا. اللهم كل وليك حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليان وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعنا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين. صلوات پڑھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فقط قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الالباب. صلوات پڑھیں محمد وعلى محمد. دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر ان مجالس میں تشریف لاتے ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابی نصیب فرما دے. مجالس کے اہداف میں سے ایک ہدف یہ بھی ہے جو قرآن نے بیان کیا کہ وَمَنْ یعظم شاعر اللہ فہی من تقوى القلوب, جو اللہ کے شعائر کی عزت کرتا ہے احترام کرتا ہے اسی سے انسان کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے. اب شعائر سے مراد صرف سعی صفا و مروہ نہیں ہے, صرف خانہ خدا نہیں ہے, صرف حجر اسود نہیں ہے. شعائر ہر اس چیز کو بولا جاتا ہے جو نشانی بن جائے اللہ کی, جس کو دیکھ کر خدا یاد آئے, جس کو دیکھ کر دین یاد آئے, جس کی شہادت کا ذکر کر کے دین خدا کی اہمیت لوگوں کے دلوں میں پیدا ہو.
یعنی واقعاً اگر امام حسین کی شہادت نہ ہوتی شاید ہمیں احساس ہوتا کہ دین کی ویلیو کیا ہے، کہ خرج تو لاصلاح امت جدی، امت کی اصلاح کے لیے باہر نکلا. اب میں اکثر لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں کہ مولا حسین افضل ہیں یا دین؟ کئی چیزیں لازم و ملزوم ہوتی ہیں، لیکن اہمیت بیان کرنے کے لیے کچھ سخت سوالات کیے جاتے ہیں. جتنے بھی انبیاء ائمہ آئے، کس چیز کو نافذ کرنے کے لیے؟ دین کو نافذ کرنے کے لیے. جو جس پہ قربان ہوتا ہے، مولا حسین کا سر کٹ رہا ہے کس کے لیے؟ دین خدا کے لیے. سیدہ زینب اپنی چادر قربان کر رہی ہیں کس کے لیے؟ دین خدا کے لیے. کیونکہ قرآن کی آیت ہے، ہر شے فنا ہو جائے گی وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. ہم کائنات میں آئی فنا کے لیے ہیں، فنا الی الدنیا نہیں، فنا الی اللہ. اللہ کے وجود کے لیے اپنی جان کو قربان کر دینا، کمائی کو قربان کر دینا، بدن کو قربان کر دینا. تو جب آپ کہتے ہو بنا اے لا الہ الا اللہ اسد حسین دی اسد حسین دی پنا اسد حسین، تو دین کو اگر کوئی بقا عطا کر رہا ہے تو امام حسین ہے. لیکن بچا کون؟ دین بچا. حسین نے کیا قربان کیا؟ سر قربان کیا نا. آج اگر امام حسین کا نام زندہ رکھو گے تو دین زندہ رہے گا، کیونکہ حسین نے دین کی اہمیت ہمیں بتائی. ہر سال فرش عزا بچھانے کا مقصد یہی ہے کہ اپنے بچوں کے دلوں میں شاعر کا ادب پیدا کیا جائے. جب تک شاعر اللہ کا ادب نہیں تو دین خدا کا ادب نہیں. اب تھوڑا سا کمپیریزن کریں مسلم سوسائٹی کو ویسٹرن کلچر کے ساتھ. جب آپ ویسٹرن ورلڈ میں جاتے ہو تو وہاں دین کا کوئی ادب نہیں، چرچ کا ادب نہیں، آواز تھوڑی بڑھائیے گا، پادری کا ادب نہیں، حضرت عیسیٰ کا ادب نہیں، اللہ کا ادب نہیں. کیا ویسٹرن ورلڈ ہمیشہ ایسا تھا؟ کیا شروع سے ان کے ہاں دین کی کوئی اہمیت نہیں تھی؟ کیا ان کے جماعت شروع سے بے ادب تھے، بے احترام تھے؟ ایسا نہیں ہے. جب آپ تاریخ اٹھاتے ہیں مغرب کی یا ویسٹرن ورلڈ کو اسٹڈی کرتے ہیں، وہ بھی بڑے متعصب تھے اپنے دین کے اعتبار سے. میں مختلف مجالس میں مثال دے رہا ہوں اوشو کی. ایک نیا نظریہ والا شخص پیدا ہوا تھا جس نے بڑی بے حیائی 80s میں 90s میں کئی جوانوں کو یونیورسٹیز میں اس بندے نے گمراہ کیا. جب یہ امریکہ گیا تھا اور امریکہ میں جا کر شہوت کے لیے اس کا اپنا نظریہ تھا، یہ بولتا تھا جس طرح پانی بدن کی ضرورت ہے، کھانا بدن کی ضرورت ہے، شہوت بھی بدن کی ضرورت ہے. تو جب پانی تم ہر جگہ سے پیتے ہو، کھانا تم ہر جگہ سے کھا لیتے ہو، تو شہوت پورا کرنے کے لیے یہ قید و بند کیسے علیاذ باللہ؟ تو شہوت بھی کھانے کی طرح ہے، انسان کو جب جہاں دل کرے شہوت کو پورا کرے. وہ کسی رشتے کا قائل نہیں تھا، نہ ماں کا، نہ بہن کا، نہ پپھیوں کا، نہ محارم کا. مطلب اس کی نگاہ میں ہر کسی سے نکاح جائز تھا، جس کے ساتھ بھی انسان نکاح کرے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اس فکر نے اس زمانے میں کئی لوگوں کو گمراہ کیا. جب یہ یو ایس اے گیا، امریکہ گیا، بی بی مریم کی بات آئی کہ بغیر شوہر کے اعجاز الہی سے اللہ نے ان کو بیٹا دیا، تو اس بدبخ نے جناب مریم پہ لیاذ باللہ زنا کی تہمت لگائی. حالانکہ یہی تہمت یہودیوں نے بھی بی بی مریم پہ لگائی تھی، لیکن اس زمانے کا مسیحی معاشرہ اپنے مقدسات، اپنے شاعر کا اتنا احترام کرتا تھا، انہوں نے اس بندے کو امریکہ میں بین کر دیا. لیکن اتنی چالاکی سے، ایک لوبی جس کو زائنس بولا جاتا ہے، جن کا مقصد یہی ہے کہ معاشروں سے دین اور دین کے اقدار کو ختم کیا جائے. اب یہ لوبی کس کو استعمال کرتی ہے؟ سب سے زیادہ یہ لوبی استعمال کرتی ہے سیاستدانوں کو، میڈیا والوں کو، ڈرامے والوں کو، فلم والوں کو. کیونکہ اس وقت آپ کے معاشرے میں اگر کوئی سوچ دے رہا ہے، کوئی کلچر بنا رہا ہے، کوئی فرہنگ بنا رہا ہے، تو وہ کون ہے؟ رہبر معظم کہتے ہیں یہ زمانہ ہارڈ وار کا زمانہ نہیں ہے، یہ سافٹ وار کا زمانہ ہے.
पहले जंग होती थी सख्त जंग, हथियारों की जंग, अब हथियारों की जंग खत्म हो गई है, अब सॉफ्ट वॉर है, नरम तरीके से तुम्हारे अंदर तुम्हारे सकाफती अलगार के जरिए से, अफकार के जरिए से, गलत लोगों के जरिए से तुम्हारी फिक्र को, तुम्हारे दीन को, तुम्हारे ईमान को चुरा भी लिया जाएगा और तुझे पता भी नहीं चलेगा। जिस तरह हम अपने अशरे में कह रहे हैं कि जहालत के लश्करी और अकल के लश्करी, इसी तरह फिजिकल इस दुनिया में कुछ लोग शैतान के सिपाही हैं, कुछ लोग अल्लाह के सिपाही हैं। जो तबलीग दीन में मशगूल हैं वो अल्लाह के सिपाही हैं, जो बकाए दीन के लिए लड़ रहे हैं वो अल्लाह के सिपाही हैं। लेकिन ये नाचने वाले, ये गाने वाले, ये बेहयाई, ये बेउरियानी फैलाने वाले, ये नमायंदगान शैतान हैं। लेकिन बेहयाई अपनी जगह पे, माशरा कितना बेहया हो जाए लेकिन अगर माशरे में मुस्तफ़ा का एहतराम है, अगर माशरे में कुरान का एहतराम है, अगर माशरे में मौला हुसैन का एहतराम है, अगर माशरे में मजलिस का एहतराम है, जब एहतराम होगा तो मजलिस में आएगा, जब आएगा तो इसके अंदर अकदार दीन क्या होंगे, पैदा होंगे। का पूरा साल शैतान मेहनत करता है, दो महीने में हुसैन की मजलिसें उसकी मेहनत पे पानी फेर देती हैं। ये दो महीने जो मजालिस हैं, आपके जवानों के सॉफ्टवेयर इमाम हुसैन अपडेट करते हैं, जो वायरसेस जवानों नस्लों के जहनों में डाले जाते हैं, काल काल रसूलुल्लाह, काल जाफर अनुसादे, काल अली इब्न अबी तालिब, या फरामीन हलबे, सुन सुन के इनके जहनों की सफाई की जाती है। अब उन्होंने क्या किया, ये एक वाकया करवाया जाता है, फिर एक शदीद रिएक्शन आता है सोसाइटी से कि इसने गलत किया है, लेकिन बीज तो बो दिया ना, जड़ तो डाल दी, उसने बात कर दी, बात लोगों के जहनों तक आई। अब ये जहन अगर इसका हादी, इसकी अकल सही नहीं है तो इस जहन को हर बंदा जब गलत पानी देगा इसकी फसल को क्या कर देगा, खराब कर देगा। फिर इन्होंने हॉलीवुड में फॉर द फर्स्ट टाइम हजरत ईसा जीसस के खिलाफ फिल्म बनाई, इतने लोग सिनेमा में गए, कलीसा के पादरियों ने जुलूस निकाले, आपने क्या किया है, लेकिन उन्होंने किसी की नहीं सुनी। मैं हर जवान को कहता हूं, आज अगर शैतान का कोई नबी है तो वो सिनेमा है। अल्लाह के भी नबी हैं, शैतान के भी नबी हैं, अल्लाह के भी रसूल हैं, शैतान के भी अपने रसूल हैं। इस वक्त शैतान का सबसे बड़ा रसूल अगर नबी, उसकी खबर देने वाला अगर कोई बंदा है, ये मीडिया है। मतलब उसे यूज किया जाता है, मीडिया को अच्छे तरीके से भी यूज कर सकते हो, लेकिन 99% जो मीडिया का यूज है, ड्रामों की सूरत में, सोशल मीडिया की बात नहीं कर रहा, फिल्म इंडस्ट्री की सूरत में, उसमें शैतान के नुमाइंदगान है। शहवत अपने उरूज पर, गजब अपने उरूज पर, गुस्सा अपने उरूज पर, ये सारी फिल्मों में होता है। हजरत ईसा के खिलाफ फिल्म बनाई, जिस फिल्म में हजरत ईसा से अल इयाज़ बिल्लाह एक बदकारा औरत थी और दिखाया हजरत ईसा, नकल कुफर कुफर ना हो, उसके साथ बदफेली में मुबतला है। क्रिश्चियन सोसाइटी में ये फिल्म चल रही है। आज मैं बोलूंगा हजरत रसूल के खिलाफ अगर कोई मूवी बनाई जाए और मुस्लिम सोसाइटी में चलाई जाए, इसका कॉन्सेप्ट भी नहीं है हमारे जहनों में, तस्वुर भी नहीं है। आप क्या समझते हो, अगर आपके जहन में तस्वुर नहीं है तो क्या वो तस्वुर बना नहीं सकता? वो कहता है तस्वुर बनाने में क्या है, यूएसपीसोफी सुदूर नाज, कई ऐसे काम है आप करते नहीं हो पर आपके जहन में जरूर आते हैं, कई ऐसे गुनाह हैं आप करते नहीं हो पर आपके जहन में जरूर आते हैं, जरूरत नहीं होती उसको जाहिर करने की। उसका काम है लोगों के जहनों में पड़े हुए वसवसों को सिनेमा की चादर पर, सिनेमा के पर्दे पे लाए। जो आप सोचते हो ना गंदा, वो गंदा वो दिखाता है। जो खुराफात आपके जहन में, वो खुराफात पर्दे पे लाता है। थोड़ा सा रिएक्शन आया, फिर दूसरी फिल्म बनाई, फिर हजरत सुलेमान के खिलाफ, फिर हजरत दाऊद के खिलाफ, इतनी गलाजत अंबियाउल्लाह के खिलाफ। तौरात में तो पहले से गलाजत भरी हुई है ना हजरत दाऊद, हजरत सुलेमान के खिलाफ, कि दाऊद ने अल्लाह के साथ कुश्ती की, सुलेमान अलियाज़ बिल्ला किसी लड़की पे अलियाज़ बिल्ला आशिक हो गए, एक सिपाही था उस सिपाही को मरवा दिया। मतलब पूरी नस्ल अंबिया को ख़राब करने की कोशिश करी गई। हर मुआशरे में उलमा का एहतराम होता है, ये आपको हिंट्स दे रहा हूँ ताकि आप समझें। जब मुआशरे में उलमा की बेइज्जती, बेवकारी, बेहतरामी करवाई जाती है, या बाज़ औक़ात बड़े सुलझे हुए लोग ये काम करते हैं, जिससे शिया कौम को पाकिस्तान में बड़ा नुकसान हुआ। इस टॉपिक में मैं 8-9 मुहर्रम को बात करूंगा।
جب عزت معاشرے میں عالم کی ختم ہو جاتی ہے دین کی ویلیو بھی ختم ہو جاتی ہے. پادریوں کے خلاف فلمیں بنائی گئیں, کلیساؤں کے خلاف فلمیں بنائی گئیں. آج آپ ویسٹرن کلچر میں جاتے ہیں, بائبل کا کوئی احترام نہیں, کلیسا کا کوئی احترام نہیں, پادریوں کا کوئی احترام نہیں, کیونکہ انہوں نے دکھا دکھا کر لوگوں کے اندر سے ایک قبیح فعل کو نارملائز کر دیا کہ فرمائیں آخری زمانے میں قبیح کو قبیح نہیں سمجھا جائے گا. آپ کے سامنے کوئی مثلا خدا نخواستہ گالی دے, آپ پہلی بار بہت برا مانیں گے, دوبارہ گالی دے گا, تیسری بار گالی دے گا, چار پانچ چھ سات آٹھ بار دے گا, آپ کے لیے وہ معاملہ نارمل ہو جائے گا. پہلی بار آپ کا بچہ آپ کے سامنے سگریٹ پی آپ کو برا لگے گا, لیکن دس بار اگر یہ کام کرے نارمل ہو جائے گا. فور دا فرسٹ ٹائم اگر کوئی خاتون ٹی وی پر آئے اور دوپٹہ نہ پہنے یا کچھ لباس گندا پہنے آپ کو برا لگے گا. بھائی پاکستان ہے, اسلامی ملک ہے, اسلامی موویز میں ایسا گانا آ گیا, برا لگے گا. ایک بار دکھائیں گے, دو بار دکھائیں گے, تین بار دکھائیں گے, چار بار دکھائیں گے, اب نارملائز ہو جائے گا. پہلے ایک آدمی کراچی میں مرتا تھا, وہ ایک آدمی مر گیا, پھر دو, پھر تین, پھر سات, پھر ایک نوبت کراچی میں یہ آ گئی کہ نو لوگ ڈیلی مر رہے تھے. اور کراچی والا لاہور جاتا تھا, لاہور والے کہتے تھے آپ کے شہر میں ڈیلی نو لوگ مرتے ہیں. ہم نے یہ کون سی بڑی بات ہے, تو ہمارے لیے تو روٹین بن گئی ہے. اتنا معاشرے میں برائی کو انجام دو کہ برائی برائی نہ لگے, کبھی کبھی نہ لگے, کبھی کو نارملائز بناؤ. تبھی سختی سے منع کیا گیا, اگر تم نے کسی کا عیب دیکھا بھی ہے نقل نہ کرو. نقل کرنے سے برائی عام ہوتی ہے. کسی کو زنا کرتے ہوئے, کسی کو شراب پیتے ہوئے, کسی کو بدکاری کرتے ہوئے دیکھا ہے, نقل نہ کرو, کیونکہ معاشرہ تباہ ہو برباد ہو جاتا ہے. خدا تیرے گناہوں کو چھپاتا ہے, تو بندوں کے گناہوں کو چھپا. وہ ستار العیوب ہے, تو ستار العیوب بن. اب انہی ٹیکنیکس میں سے ایک ٹیکنیک یہ ہے کہ مسلمانوں کے شعائر کی بہترامی کی جائے. ان کو بھی پتا ہے کہ مسلمان جلوس نکالیں گے, چلو چار جلوس, پانچ جلوس. حکمرانوں میں تو ویسے ہی غیرت کا ٹیکا ہے ہی نہیں, وہ تو کچھ کریں گے نہیں. چار تبلیغی جماعتیں, چار دیندار لوگ جلوس نکال لیں گے, پھر اپنے آفیسز میں مشغول ہو جائیں گے. پہلے کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا رسول خدا کا کوئی کارٹون بنائے, بے احترامی کرے رسول گرامی کی. ایک بار بنایا, دو بار بنایا, تین بار بنایا, چار بار بنایا, اب آپ کے لیے کیا ہوتا جائے گا, نارملائز ہوتا جائے گا. بچوں کے ذہنوں میں, جوانوں کے ذہن میں آئے گا, اچھا رسول کا کارٹون بنا. ہاں, مقدس پروری ختم ہوتی جائے گی. ایک بار اس کتاب کو جلائیں گے, دو بار اس کتاب کو جلائیں گے, تین بار اس کتاب کو جلائیں گے. جب یہ کام بار بار ریپیٹ ہوگا تو کیا ہوگا, تقدس آپ کی نسلوں کے ذہنوں میں کتاب کا کیا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. بھئی کتاب کتاب ہے, کتاب کتاب کی طرح جل گئی تو کیا ہو گیا. اور اسی زائنس لوبی نے مسلمانوں کے اندر ایک فرقہ بنایا جو مقدسات کی توہین کرتا تھا. ایک ہی جڑ ہے, ایک ہی رگ ہے. جس طرح کرسچنز میں پروٹیسٹنٹ کو بنایا گیا, کیتھولک تھے پروٹیسٹنٹ ہو گئے سارے, اکثریت پروٹیسٹنٹ کی ہے. پروٹیسٹ اگینسٹ دا لا, لا آف دا گاڈ, اللہ کے قانون کے خلاف پروٹیسٹ کرو. یہ فیمنسٹ عورتیں یا فیمنزم کے ماننے والے جب روڈوں پہ نکلتے ہیں, دراصل یہ پروٹیسٹ ہوتا ہے اللہ کے قوانین کے خلاف. حجاب کیوں ہے, پروٹیسٹ کر رہے ہیں. مرد کے دو حصے عورت کا ایک حصہ کیوں ہے, پروٹیسٹ کر رہے ہیں. عورت کی دو گواہیاں مرد کی ایک گواہی کیوں ہیں, پروٹیسٹ کر رہے ہیں. اللہ نے کہا کپڑا بدن پہ ڈالو, میں کیوں ڈالوں, پروٹیسٹ کر رہا ہوں. تو مسلمانوں میں بھی ایک پروٹیسٹنٹ کا گروپ, یہ اب نام کوئی بھی دو, یہ پروٹیسٹنٹ ہے. جو قانون ہے پروردگار عالم کے خلاف نکلے, اللہ کے خلاف, ایک مرتبہ حکومت کے خلاف, وزیر اعظم کے خلاف, سسٹم کے خلاف آپ پروٹیسٹ کرتے ہو. کیوں؟ کیونکہ آپ کو اس کی پالیسیاں اچھی نہیں لگتی. لیکن اللہ کے خلاف بندہ پروٹیسٹ کرے, اور انہوں نے کیا. کرسچنز نے نام بھی رکھا پروٹیسٹنٹ. جو کیتھولک کے خلاف, پادریوں کے خلاف انہوں نے پروٹیسٹ کیا, آج پوری سوسائٹی دین گریز ہے, دین سے دور ہے. اسی طرح آپ کے اندر, آپ کی نسلوں کے اندر احترام. مسلمانوں کے اندر فرقہ بنایا, امام بارگاہ کا دشمن, علم کا دشمن, تعزیے کا دشمن, پرچم حسین کا دشمن,
अलम के नीचे गुजरो, निकाह बातिल हो जाएगा, हुसैन के नाम को देखोगे ये हो जाएगा, मज़ारात पे जाओगे ये हो जाएगा, नबी की कब्र की तरफ सलाम करोगे तो ये बेदत। और ये ऐसा फ़िरका, कुरान की उनके यहाँ भी कोई इज्जत और एहतराम नहीं है, पाँवों पे रख के कुरान पढ़ रहे होते हैं, सोते हैं तो पाँव नबी की कब्र की तरफ करते हैं। बेअदबी और बेहतरामी जब मुआशरे में पैदा होती है, वो मुआशरा बड़ी आसानी से सेकुलर बन जाता है, लिबरल बन जाता है। और आपने देखा जितने एक्सट्रीमिस्ट हुक्म उनके थे, तकफीरी फतवे उनके थे, और फौरन अचानक से वो माशरा क्या बन रहा है, अभी सेक्युलर बन रहा है। ये मकाम ताज्जुब नहीं है कि एक माशरा इतना एक्सट्रीमिस्ट कि हम कहें इनसे बड़ा कोई दीनदार नहीं है, बड़ी बड़ी दाढ़ियां, नमाजें, हाँ, अल्लाह का नाम, तौहीद का नाम, काबे का तवाफ, और दिन भर अल्लाह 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 अल्लाह, और उसी माशरे में सेक्युलरिज्म आ गया है और बड़ी तेजी से फैल रहा है, इतनी तेजी से कि आपकी सोच है, कॉन्सर्ट हो रहे हैं, गाने हो रहे हैं, हर चीज हो रही है, सिनेमा बन रहे हैं, अब तो सुना मंदिर भी बन रहे हैं, हर चीज हो रही है। क्यों? क्योंकि पहले इनको बेहतराम बनाओ। जब ये नबी का एहतराम नहीं करेंगे ना, हम जैसा है, मर चुका है अलियाज़ बिल्लाह, मुर्दा है, क्या करोगे इसकी तरफ देख के, अदब खत्म हो गया ना। वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फहिया मिन तक्वल कुलूब, अगर शाइर खुदा की इज्जत और एहतराम है तो तेरे दिल में खौफ खुदा होगा, फिर तू गुनाह नहीं करेगा। मुमकिन नहीं कोई आशिक हुसैन और गुनाह करे, मुमकिन नहीं कोई आशिक अली और गुनाह की तरफ जाए। कोई सोच भी सकता है कि सलमान गुनाह करे, हबीब गुनाह करे, मालिक अश्तर गुनाह करे, खुमैनी गुनाह करे, हुसैनी गुनाह करे, सोच भी नहीं सकते, क्योंकि मिन तक्वल कुलूब, अब्बास अब्बास बने शायर के एहतराम की वजह से। ये अलम परस्ती नहीं है, ये लकड़ी परस्ती नहीं है, ये इज्जत है, निस्बत है। तू हजर असवद को चूमता है, क्यों चूमता है, वो भी तो पत्थर है, बंदे खुदा, निस्बत खुदा से, सही सफा व मरवा करता है, इन पहाड़ियों में क्या रखा है। हाजरा अल्लाह की इताअत के लिए गई थी, अल्लाह ने कहा उसे याद करो, उसने मेरा नाम जिंदा रखा, उसके नाम से मेरा नाम जिंदा होगा। हुसैन ने खुदा का नाम जिंदा रखा। तो ये एक साजिश है। आज आप प्रोटेस्ट करेंगे, कुरान जलाया गया स्वीडन में, उससे पहले डेनमार्क में, लेकिन अवाम से ज्यादा हुक्मरानों का काम है, मुख्तदर हल्को, क्योंकि उनके दिल में शायर का कोई एहतराम है ही नहीं। कुरान का एहतराम वही करेगा ना जो कुरान पे अमल करेगा। नमाजी वो है नहीं, शराबी वो पहले से हैं, वादा खिलाफ तो वो हैं, झूठे तो वो पहले से हैं, झूठे वादे अवाम को देना, तो उनके दिल में तो इस कुरान का कोई एहतराम ही नहीं। वो जो कुछ भी कर रहे हैं फिर अवाम के प्रेशर की वजह से करते हैं ना, वरना अगर गैरत मिली होती इन मुल्कों के सिफारतखाने ना बंद कर दिए जाते थोड़े टाइम के लिए। एक आलिम दीन सऊदी अरब ने उसका गला काटा था, आयतुल्लाह नेमर, चार पांच सालों के लिए ईरान एम्बेसी बंद कर दी, चार पांच सालों के। निम्र ईरानी नहीं था, शिया था। मौतुल आलिम मौतुल आलम होता है, का अगर तू हमारे उलमा का एहतराम नहीं करेगा, वो किसी भी फिरके का हो। हमारे यहाँ बाज इदारों के जहन में ये वहम है कि पता नहीं पाकिस्तानी शिया कोई ईरान परस्ती, यहाँ कोई ईरान परस्ती नहीं है, हमारे यहाँ उलमा की एक कदर है। पूरा इराक आयतुल्ला सिस्तानी की सुनता है, सिस्तानी कौन है, ईरानी, ये उनके जहन में है ही नहीं कि बंदा ईरानी है क्या है। वो हमारे यहां एहतराम मर्जे का होता है, वो किसी भी कौम का हो, वो किसी भी मकतब का हो, वो किसी भी मुल्क का हो, शिया मर्जे का एहतराम करता है। पूरा इराक आयतुल्ला सिस्तानी की सुनता है, उससे पहले आयतुल्ला मोहसिनुल हकीम इराकी थे, पूरी दुनिया के शिया उनकी इत्तबा करते थे। हमारे यहां नस्ल परस्ती तो है ही नहीं। दूसरा ये जहनों में डाला जा लिया अलियाज़ुबिल्लाह के, मुझे एक बात ये बहुत बुरी लगती है कि जिस तरह इंडिया के मुसलमान बार बार इंडियन गवर्नमेंट को ये एहसास दिलाते हैं कि हम हिंदुस्तानी हैं, हम हिंदुस्तानी हैं, क्योंकि उनको यही बोला जाता है कि तुम पाकिस्तानी हो। और ये चीज मुझे यहां महसूस होती है कि हमें क्यों बताना पड़ता है कि हम पाकिस्तानी हैं, हम हुब्बुल वतनी हैं। हर कौम का एक जीन होता है,
आप पूरी दुनिया में जहां जहां शिया रहते हैं उनका जीन चेक कर लो। पूरी दुनिया में शिया जहां भी है वो नेशनलिस्ट है, कहीं भी चले जाओ। ईरानी शिया बे इंतहा अपने वतन से मोहब्बत करता है, इराकी शिया बे इंतहा अपने वतन से मोहब्बत करता है, लुबनानी शिया बे इंतहा अपने वतन से मोहब्बत करता है। इराक का सुन्नी इतनी इराक से मोहब्बत नहीं करता, लुबनान का सुन्नी और क्रिश्चियन इतनी लुबनान से मोहब्बत नहीं करता, क्योंकि जितनी जाने लुबनानियों ने लुबनान के बचाने के लिए दिए किसी और लुबनानी ने नहीं दिए हैं, जितनी जाने शिया इराकियों ने इराक के बचाने के लिए दिए किसी और शिया ने नहीं दी। अजरबैजान का शिया जितनी अजरबैजान से मोहब्बत करता है वहां का कोई और मकतब वाला नहीं करता। तो शिया किसी भी मुल्क का हो वो अपने वतन का आशिक होता है, क्योंकि ये दर्स हमें किसने दिया है? इमाम हुसैन ने दिया है। आप एक फिरका एक जगह पे शिया नहीं दिखा सकते जिन्होंने अपने वतन के साथ बगावत की। अब वो चाहे शिया इंडिया का हो, इंडियन शिया भी हिंदुस्तान से मोहब्बत करता है, क्योंकि ये चीज फर्श अज़ा से मिलती है कि जिस मिट्टी पे रहते हो उस मिट्टी से बगावत न किया करो। अगर मराजे से इश्क है, आगा खामनेई से इश्क है, आगा सिस्तानी से इश्क है, ये हमारा एक मकतबी मसला है। मर्जा कहीं का भी हो, इराकियों में क्यों तासुब नहीं सिस्तानी ईरानी हम क्यों सुने? पूरे इराक की पॉलिसी आगा सिस्तानी बनाते, मर्जा है ना, मर्जा की बात मानी जाती है। यही तो कुव्वत, यही तो कुदरत, यही तो हमारे इंसजाम की ताकत है जो अहले बैत ने दिया। नस्ल परस्ती हमारे यहाँ है ही नहीं। इमाम बचपन में भी इमाम बने तो हमारा इमाम है। हमारे यहाँ मेयार तखवा, हमारे यहाँ मेयार तहजीब, हमारे यहाँ मेयार कलाम मासूमीन है। तो दुश्मन की ये साजिश शुरू से रही है कि आपकी नस्लों को, क्योंकि ये पूरा प्लान है कि मुसलमानों को सेकुलर बनाया जाए। अब वो वहाबियत को क्लोज करने का टाइम आ गया है। अब एक्सट्रीमिस्ट मुसलमान के जितने गुरु हैं उनको बंद करने का पैगाम आ दिया है, भाई जितने भी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं इनको बंद करो। अब इनके जितने भी फंक्शंस हैं या त्यौहार हैं या रसूमात हैं उनको फेस्टिवल का नाम दो, वो बेदारी ख़त्म कर दो। क्योंकि आपको नहीं पता कि आपके जुलूस आपकी आज़ादारियाँ दुश्मन के लिए कितना ख़तरा रखती हैं। वल्ला अगर कौमें नजरियाती बन जाएं, इन जुलूसों से क्या कुछ नहीं हो सकता। 35 ईयर सद्दाम इराक मेरा जुलूस नहीं निकलने देता था, क्यों? अब उसे पता था कि एक सियासी पार्टी जलसा भी करे करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ते हैं लोगों को जमा करने के लिए। यह भी अफसोस का मकाम है, आजकल मजालिस भी सियासी जलसों की शक्ल इख्तियार कर गई है। मेरे मौलवी का रश कितना है और तेरे मौलवी का रश कितना है, भाई ये मेयार थोड़ी है, नंबरबाजियां हो रही हैं। कोई पार्टी पैसे खर्च करके भी बड़ी मुश्किल से 2-4 लाख लोग जमा करती है। यहां आशूरा का दिन आता है, हुसैन के नाम पे बच्चे बूढ़े सब बाहर निकल आते हैं। ये किस कौम के पास ये जज्बा है मुझे बताइए? पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में कौन सी कौम है जो अपने इतने लोग बाहर निकाले? ये ट्रेनिंग थी मकतब अहल बैत में, ताकि अपने हक के लिए बंदा बाहर निकलने का जज्बा रखे। किसी और को निकालना बड़ा मुश्किल है, लेकिन शियों को तो ट्रेनिंग है। लोग 3 दिन का धरना नहीं दे पाते, शियों को क्या है? धरना देंगे, नूहे पढ़ते रहेंगे, मौला का नाम लेते रहेंगे। हमारे तो बच्चे बच्चे को ट्रेनिंग है ना बाहर निकलने की। इस चीज से बड़ा खतरा है। कहते हैं ठीक है जुलूस निकले, लेकिन इसको एंगल ना मिले। सदाम कहता था अगर ये जुलूस निकले और सब ने मेरे खिलाफ आवाज उठाना बुलंद कर दी, वो कहता था यजीद पे लानत करो, मेरा नाम नहीं लेना। ये मत कहना कि मैं आज का यजीद हूं, अब पुराने वाले यजीद से मुझे कोई मसला नहीं, नए यजीद का नाम नहीं लो। हाँ हम भी हुसैन का एहतराम करते हैं, हम भी हुसैन का एहतराम करते हैं कहते हैं, लेकिन नया लीडर हमें ना दिखाना, क्योंकि इतने बड़े मजमे को अगर कोई लीड करने आ गया तो ये मजमे को कहीं भी ले जा सकता है। फिर कौमों में लीडर नहीं बनने दिए जाते, लीडरों को मार दिया जाता है, छीन लिया जाता है, इख्तलाफात फैलाए जाते हैं, टोलों में फिरकों में बांट दिया जाता है। असल हदफ क्या है? मसला मुसलमानों से नहीं है, आप सेकुलर बन जाएं उनको कोई इशू नहीं। मसला दीनदारी से है, मसला हिजाब से है, मसला इफ्फत से है, मसला हया से है, मसला काल काल रसूलुल्लाह से है।
अगर कोई दीनी हुकूमत बनी थी, एक वहाबी ज़हनियत का आदमी था, उसने कहा ईरान में बड़ा जुल्म है अहले सुन्नत पे, तो पाकिस्तानी साहब खड़े हुए थे, उसने कहा ठीक है भाई, जितना जुल्म ईरान में सुन्नियों पर है तुम उतना ही करो हमारे ऊपर पाकिस्तान में, जितनी आसाइशें मिली हुई हैं आप सोच भी नहीं सकते। बाय रोड जाएं पाकिस्तान के बलूचिस्तान से और जैसे चाबहार में आप इन होंगे, चाबहार से ईरान शहर चले जाएं, वहाँ से जितने भी अहले सुन्नत के इलाके हैं, यानी ऐसे लगता है कि ये भी बलोच हैं ये भी बलोच हैं, लेकिन आप उनकी ज़िंदगियाँ देखें, गाड़ियाँ हैं, शहर की डेवलपमेंट्स हैं, सब कुछ हैं, क्योंकि शीअत में तासुब है ही नहीं। ईरान में ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि शिया मस्जिद में कोई अहले सुन्नत आके नमाज पढ़े और वहाँ पर यह हो कि उसको मस्जिद से निकाला जाए, लेकिन शियों को खौफ आता है किसी और की मस्जिद में नमाज पढ़ते हुए ना, कोई हमला न कर दे, कोई बदतमीजी न कर दे, कोई बेहतरामी न कर दे, क्योंकि मकतब अहल बैत मोहब्बत का मकतब है। आज तक हमने अपनी इमाम बारगाहों के बाहर नहीं लगाया कोई और ना आए, हम तो खुल्लम खुला क्या देते हैं, दावत देते हैं, क्योंकि हमारा अकीदा है कि अहल बैत की महफिल में आएगा, मोहब्बत अहल बैत लेकर बाहर जाएगा। शिया तो इतने थे नहीं, किस तरह बढ़े, इन्हीं मजालिस इमाम हुसैन से। तो मजालिस का एक मकसद है शाइर अल्लाह का एहतराम करना अपनी नस्लों के दिलों में, और ये इमाम हुसैन ने एहतमाम किया कि पूरा साल दुश्मन कभी कुरान जलाता है, कभी कार्टून बनाता है, कभी दीन की तोहीन करता है, तो अपने बच्चों को फ़र्श अज़ाए इमाम हुसैन पर लाओ और इनके दिलों में कुरान का तकद्दस, अहल बैत का तकद्दस और शाइर अल्लाह का तकद्दस भरो, ताकि ये कौमें और नस्ल दीनदार भी बने और दुश्मन से लड़ने के इनके अंदर जज्बा भी पैदा हो। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। वअज्जिल फरजहुम, तो जिसमें जितनी ताकत है तवानाई है वो इंसान कोशिश करे कि परवरदिगार आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन की हिफाजत के लिए अलम बुलंद करे, और जो दुश्मन ये कोशिश कर रहे हैं अपने घरों में सेकुलरिज्म के असबाब को निकालिए, ये गंदे ड्रामे, ये गंदी फिल्में। देखिए एक तो हमारे ज़िम्मेदारों ने भी इस चीज़ पर तवज्जो बहुत कम दी, है ना, अक्ल अगर कौमों में ना हो तो कौमें गलती करती हैं, जज्बाती जहन हमेशा गलत फैसले करता है। पहले नया नया कैमरा आया तो फतवे आए कैमरे से फ़ोटो निकालना हराम है, टीवी आया का घरों में टीवी रखना हराम है, वीसीआर आई का वीसीआर खरीदना हराम है, और ऐसे जज्बाती मोमेंट थे दुकानें तोड़ दी, वीसीआरें तोड़ दी बेचारे लोगों की, का ये भी हराम है ये भी हराम है। सिनेमा बना, ज़ियाउलहक का ज़माना आया, सारे सिनेमा घर उसने क्या कर दिए, तोड़ दिए, का ये शैतान के घर हैं। किसी ने तवज्जो नहीं दी कि भाई टेक्नोलॉजी ख़त्म करने से या टेक्नोलॉजी से दीन को कोई ख़तरा नहीं है। अब ज़माना गुजरता गया, अब सबसे बड़े कैमरे भी मौलवियों के पास हैं, बड़ी बड़ी टीवियों पे, स्क्रीनों पे, रमज़ान में भी सामने मौलवी बैठा हुआ है। हाँ, फजल रहमान से किसी ने कहा मौलाना आपका फतवा था फ़ोटो निकालना हराम है, बड़ा चालाक उसने भी ऐसा जवाब दिया कि अभी इसमें थोड़ा फिक्र करना पड़ेगा ज़माने के हिसाब से। वो फिर तभी तो लोग कहते हैं मौलवी अपने पर आए तो कव्वे को भी क्या कर दे, हलाल कर दे। हाँ, कहते हैं ना किसी शिकारी ने शिकार किया तो एक कबूतर फंसा, एक कौवा फंसा, एक चील या कौवा, तो कौवा रोने लगा, कबूतर ने कहा रोना तो मुझे चाहिए, रो तू क्यों रहा है, मैं हलाल भी हूँ, मुझे तो ज़बह कर देगा, तू तो हराम है। कहा तुझे नहीं पता जिसने शिकार किया वो मौलवी है, तेरे ऊपर शायद रहम आ जाए छोड़ दे, लेकिन मौलवी मुझे नहीं छोड़ेगा, वो कहीं ना कहीं से कोई रिवायत निकाल के हलाल करके मुझे खा लेगा। ये वो उलमा एसू दीन का सत्यानाश क्यों हुआ, क्योंकि शऊर नहीं था। आपके यहाँ इश्तहाद था हलाले के मसले। हैं समावी साहब शिया बने हैं, उन्होंने तूनिस में इतने शिया क्यों बने, कहते फ़िक्ह की वजह से। फ़िक्ह अहल बैत एक जिंदा फ़िक्ह है, वो अपने ज़माने के हिसाब से आसानियाँ पैदा करती है, फतवे देती है,
वहां पे कुदमा का जहन था कि दूध का कतरा भी पी लिया तो बहन हो गई, भाई हो गया, बड़ी औरत ने भी पी लिया तो वो भी बहन हो गई, भाई हो गया, निकाह टूट जाते थे, तलाक के मसले, तीन तीन तलाक का मसला। आपकी फिका सैयार थी, यानी जिंदा फिका थी, मुर्दा मुश्तहिद को कभी शिया उसकी तकलीद नहीं करता, जिंदा मुश्तहिद, जिंदा है, जमाने को देख रहा है, मसाइल को देख रहा है। अब खुमैनी साहब ने फतवा दिया अपने जमाने में, आज जमाना बदल चुका है, उस हिसाब से फतवा होगा। हम तो अकलियत में थे ना, अक्सरियत, गुनाह हमारी तरफ नहीं है, अक्सरियत जो आलम इस्लाम पे मुसलमान हाकिम थे, कैमरे के खिलाफ फतवा दिया, सिनेमा के खिलाफ फतवा दिया, टीवी के खिलाफ फतवा दिया, लिहाजा क्या हुआ, इस मैदान में हम सारे पीछे रह गए। न कोई पक्का मुसलमान डायरेक्टर बना, न कोई पक्का मुसलमान राइटर बना, न कोई मुसलमान एक्टर बना। अब कहने लगे हम रसूल खुदा की मूवी बनाते हैं, द मैसेंजर, रसूल खुदा की मूवी। हाँ भाई, हजरत हमजा कौन बनेगा, जनाब उमर कौन बनेगा, जनाब उस्मान कौन बनेगा, एक मूवी बना रहे ना आप, नबी के साहब भी हैं, रसूल भी हैं, हाँ सब लोग हैं, उसमें सब किसी ने कैरेक्टर निभाना है। तो हजरत हमजा का कैरेक्टर एक हॉलीवुड का एक्टर निभा रहा था, फिल्म इस्लाम की बना रहे हैं लेकिन सिपाही दुश्मन के ले रहे हैं, क्योंकि हमने इस इंडस्ट्री में काम ही नहीं किया। आज भी अगर कोई इस्लाम की आप मूवी बनाना चाहो, इस फील्ड में अतकिया मुत्तकीन सुलहा है ही नहीं। हमने तो कहा एक्टिंग हराम है, भाई एक्टिंग क्यों हराम है, अगर आप एक अच्छे ड्रामे के लिए एक्ट कर रहे हो तो हराम क्यों है। अगर आप अच्छी कहानी, कोई अखलाकी, कोई एथिकल, कोई माशरे को सुधार पैदा करने के लिए, मैंने कहा 5 मिनट के लिए आप एक स्टोरी पढ़ते हो, जहन में सोचते हो ना कि बंदा जा रहा है, बंदा बैठ रहा है, बंदा उड़ रहा है, बंदा गाड़ी में बैठ रहा है, तो सारी प्लानिंग कहाँ करते हो, जहन में करते हो, उसी प्लानिंग को तुमने सिनेमा के पर्दे पे क्या करना है, उतार देना है ना, अच्छे ख्याल, अच्छी स्टोरीज को। तो ये मैदान हमने खाली छोड़ा, और इस वक्त हमारी माएँ बहनें ड्रामों पर, हमारे बच्चे ड्रामों पर, पहले तो 20 किस्तें 40 किस्तें, अब तो इतनी सीरीज निकल गई कि बंदे की शायद उम्र ख़त्म हो जाए, सीरीज ख़त्म ना हो। इतना मटेरियल मीडिया पे पड़ा हुआ है, इतना डेटा दुश्मन ने बना दिया है। हॉरर देखना है, हॉरर डेटा, एंगर देखना है, एक्शन मूवीज, गंदगी देखनी है, गंदगी वाली मूवीज, क्या देखना है आपने। उसने प्लेट में हर शे रखी आपके जवान के लिए, आपकी नस्लों के लिए। अब सवाल यह है, ये सिनेमा कब बनता है, इंडस्ट्रीज कब बनती है, जब आपके पास हुकूमत हो। आज हुकूमतों की तवज्जो कहीं और है, फिल्म इंडस्ट्री पर नहीं है, ड्रामा इंडस्ट्री पर नहीं है, तो बड़ी आसानी से माशरे में इंतशार फैल रहा है ना, बेहयाई फैल रही है। खुमैनी साहब का नजरिया यह था, जब तक हुकूमत इस्लामी नहीं होती सिनेमा इस्लामी नहीं होता, जब तक हुकूमत इस्लामी नहीं होती मीडिया इस्लामी नहीं होता। क्योंकि जब आपके पास हुकूमत होती है, टूल्स होते हैं, अवजार होते हैं, बजट होता है, आप पूरे मामले को, पूरे माशरे को सुधार सकते हो ना, जब तक चीज़ें आपके पास नहीं होंगी। लेकिन अब क्योंकि सोशल मीडिया है, इंडिविजुअली भी लोग काम कर सकते हैं। अहले सुन्नत इस पे बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, बरेलवी हजरात बच्चों के लिए कार्टून्स बना रहे हैं, अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, आप लोग भी कर सकते हो। नौजवान इस फील्ड में जा सकते हैं, कोई डायरेक्टर बने, कोई राइटर बने। अब किसी ने इमाम अली का कोई किस्सा राइट करवाना है, किसी ने अखलाक पर, सब्र पर, यही जो 75 लश्कर इमाम जाफर सादिक बता रहे हैं, एक एक लश्कर पर एक एक सीरीज बन सकती है किस्सों की सूरत में, 1 घंटा में मजलिस पढ़ूं, वो आसान है, या आपका बच्चा 20 मिनट 4 मिनट 7 मिनट डेली एक कार्टून देख के, एक मूवी देख के, एक स्टोरी देख के, उसका जहन में असर ज़्यादा होता है। मैं अक्सर नौजवानों को कहता हूँ, आप में से कितने लोग हैं जिसने कोई एक किताब पढ़ी हो जनाब मुख्तार के बारे में, आप में से कितने लोग हैं जिसने इमाम रज़ा के बारे में कोई किताब पढ़ी हो। अक्सर लोगों ने जनाब मुख्तार को पहचाना मुख्तारनामे से, सीरीज से देखा ना आपने, जनाब यूसुफ का ड्रामा देख के आपको अंबिया की तारीख का पता चला ना, इमाम रजा की फिल्म देख के आपको इमाम रजा का पता चला ना। तो वो पॉइंट्स जिस पे दुश्मन काम कर रहा था, और ये तोहीन सबसे ज्यादा इसकी इब्तदा मीडिया से हुई। पहले वो दिखाते हैं, दिखाने के बाद आपके जहन में कभी कभी नहीं रहता, एहतराम खत्म हो जाता है। जब बंदा बेहतराम बनता है तो बड़ी आसानी से बेदीन बनता है। अक्सर हमारे वो लोग जो वेस्टर्न वर्ल्ड में
ट्रांसफर हो गए हैं, उनके बच्चे वहां रह रहे हैं, बड़ी आसानी से उनके बच्चे दीन के मुखालिफ बन जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां दीन का इतना अदब नहीं है, वालदेन का इतना अदब नहीं है, माँ का इतना एहतराम नहीं है। तो ये भी अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में हो, इस सोसाइटी में हो, मजलिस इमाम हुसैन में आए हो, और यहाँ हमें अदब का दर्स दिया जाता है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं माजरा चाहता हूँ आज या अली, क्योंकि कुरान सोजी का वाक़या हुआ था तो उस पर, क्योंकि कोई भी वाक़या होता है उसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश होती है, साइकोलॉजिकली वो आपके जहनों के साथ खेलते हैं और उनको पता है वो क्या कर रहे हैं। तो उसके मद्द मुकाबिल वाक़ियन हमारे यहाँ भी अज़मत कुरान, अज़मत अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे बार बार अपने बच्चों को बताया जाए। हबीब इब्न मज़ाहिर 24 घंटे में एक मरतबा पूरा कुरान पढ़ते थे, 24 घंटे। इमाम हुसैन के लिए मशहूर है कि तकरीबन 300 आयतें या कितनी आयतें इमाम हुसैन पढ़ा करते थे। मौला अली के लिए तो मशहूर है, इमाम खुमैनी के लिए मशहूर है, जब भी वक्त मिलता था जेब से कुरान निकालते थे, कुरान पढ़ते थे, अपने बच्चों को कुरान से ओनस दिलाओ, सिर्फ तजवीद की क्लासों में ना भेजो, ये भी सिखाओ, थोड़ा बहुत तर्जुमा, थोड़ी बहुत तफसीर। आप कराती की तफसीर बहुत बेहतरीन तफसीर है, तफसीर नूर, जो अवामाना तफसीर है, डेली एक आयत दो आयतें, माँ बेटी बाप ये आपस में बैठ जाएं चार पांच लोग, चलो जुमे के दिन एक दिन मुख्तस कर लो कि जुमे के दिन हम कुरान की पांच आयतें पढ़ेंगे, आधा सफ़ा पढ़ेंगे। ये रूटीन जब आपकी ज़िंदगी में बन जाएगी ना तो ज़िंदगी में नूर भी आएगा, बीमारियाँ भी दूर होंगी, घरों में रहमतें भी नाजिल होंगी। हमने कुरान रखा है किसके लिए? रमज़ान के लिए। इमाम हुसैन रखा है हमने मुहर्रम के लिए। महीने सजाए हुए ना, और दिसंबर का महीना न्यू ईयर आता है वो नाच गाने का महीना आ जाता है। ऐसे न करें, हर साल मोमिन का, हर दिन मोमिन का इताअत खुदा में गुजरे, मोहब्बत अहले बैत में गुजरे, क्योंकि रसूल ने कहा इन्नी तारिकुम फीकुम अस्सकलैन किताब अल्लाह व इतरती अहले बैती। मैं दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है, दूसरा मोहम्मद और आले मोहम्मद का नूर है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। वक्त आज बहुत गुज़र चुका है, मैं सिर्फ अक्ल की तारीफ़ आज करूँगा, कल से इंशाल्लाह हम रिवायत पढ़ना शुरू करेंगे। और बड़ा दिलचस्प मौजू होगा कि यानी इतना खुल के खुदा ने निशानियाँ दी हैं कि साहिबान अक्ल कौन है। और आज मैंने खोली थी सूरह नूर, और कल जिसको मुतालिया करना हो तो आप सूरह नूर की 35वीं आयत शुरू करें, तीन चार आयतें हैं इंशाअल्लाह ताला कल पढ़ेंगे। इस सूरह नूर में, क्योंकि अक्ल भी नूर है और कुरान सूरह ये नूर है, और रसूल फरमाते हैं अव्वल मा खलक अल्लाह हो नूरी, मेरे नूर को खल किया, और अहल बैत को शजर भी बोला गया, और अल्लाह ने कहा अल्लाह नूर समावात व लर्ज, उसके नूर की मिसाल एक मिशकात है, मिशकात कहते हैं अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। और इमाम ने भी जो यानी एक तरफ हदीस मासूम, एक तरफ कुरान की आयत, और उसमें वाकया आपको पता चलेगा दूरी अहल बैत की अक्ल की दूरी है। अहल बैत के मुकाबले में जो भी आया वो जहल है, जिस तरह अल्लाह के मुकाबले में शैतान आया तो शैतान मजहरे जहालत है, अहल बैत के मुकाबले में जो भी आएगा वो मजहरे जहालत है। अक्ल महज, अक्ल कामिल अगर कायनात में कोई है वो मोहम्मद और आले मोहम्मद हैं। इमाम 75 लश्कर के नाम लेते हैं और फरमाया कुछ लोगों में दो तरह की अक्लें हैं, एक अक्ल मतबू है, एक अक्ल मसमू है। मतबू अक्ल यानी तबीई, बाय नेचर हर बंदे के पास है, लेकिन इसके लेवल्स अलग अलग होते हैं। मतलब अक्ल मतबू पैदा होते हर बंदे की बराबर नहीं होती, जिस तरह मैंने ट्विंस बच्चों की मिसाल दी थी कि एक ही घर में एक ही माँ के पेट से दो बच्चे पैदा हों, एक ही बाप का लुकमा खाएं, कोई सखी होता है कोई कंजूस होता है। बाज़ औक़ात एक बंदा बिलकुवा बिलफेल की मैंने बात की थी, अक्ल मतबू में वो बंदा सच्चा है, उसको दोस्त इतना सिखाते हैं यार फलां जगह पे जाना है दो मिनट के लिए झूठ बोलना, बड़ी कोशिशें और ट्रेनिंग करके भी जाता है फिर भी उससे झूठ बोला नहीं जाता, क्योंकि तब अन वो बंदा सच्चा है। अब इस सच्चाई की कोई ज़ातन वैल्यू नहीं है, क्योंकि बाय नेचर वो सच्चा है ना, उसने सच्चाई को हासिल करने के लिए कोई मेहनत नहीं की।
अब इसने मेहनत करनी है, इसको बाकी रहा। मतलब इसके पास एक सिपाही मौजूद है, तभी अतन पैदाइशी इसके पास अक्ल का एक सिपाही मौजूद है। अब इसने दूसरे सिपाहियों को क्या करना है, इकट्ठा करना है। दूसरी जगह पे एक बंदा है जो पैदाइशी मसलन कंजूस है, ये इसके पास जो सिपाही है ये जहालत का सिपाही है। इसने सिपाही को अपने आप से क्या करना है, दूर करना। ये बहुत मुश्किल है। कई औकात आदतन आप कई काम करते हो, आपको पता नहीं होता। मसलन किसी नौजवान ने कहा, मौलाना मैं पेट के बल सोता हूँ, उल्टा सोता हूँ। मैंने कहा मना है, मासूमीन मना करते हैं, शैतान ऊंधा सोता था, न सोया करो। मैंने कहा आज के बाद आप कोशिश करो ये सिफत निकालने की। वो कहने लगा, मौलाना चार दिन से नींद ही नहीं आ रही, उल्टा सोता हूं तो आती है, वैसे आती नहीं है। ये काम मुश्किल है कि जब एक सिफत तुम्हारे अंदर पैदा हो जाती है, उस सिफत को निकालना बड़ा मुश्किल होता है। एक मुकम्मल हदीस है मासूमीन की कि तर के गुना, गुना कैसे छोड़ा जाए। हर किसी को पता है गुना बुरा है, अब इस बुराई को छोड़ना कैसे, ये मकाम है, इबरत है। ये मकाम बड़ा मुश्किल है कि बंदा गुना को छोड़े कैसे। बंदे को पता है गाली देना बुरी बात है, लेकिन जबान पे कंट्रोल करना ये बड़ा मुश्किल है। बंदे को पता है ज्यादा खाना बुरी बात है, लेकिन पेट पे कंट्रोल करना ये मुश्किल है। तो पहले ये देखो तुम्हारे पास कितने अक्ल के सिपाही हैं। आपका एक बच्चा पैदाइशी शायद शरीफ भी हो, सच्चा भी हो, बाहया भी हो। अब इसने ज्यादा मेहनत नहीं करनी, क्योंकि पैदाइशी हया वाला भी है, सच्चा भी है। अब इसने इस सिफत को बाकी रखना है। क्यों? क्योंकि तबीअतन जो बंदा अच्छा होता है, जब वो गिरता है ना, जितना वो नुकसान करता है एक गुनहगार नहीं करता। एक सोसाइटी को पता है ये जवान कभी झूठ बोलता ही नहीं है, मशहूर एक सोसाइटी में ये झूठ नहीं बोलता। अब खुदा ना खास्ता अगर किसी दिन ये झूठ बोलेगा तो ये कितनों को गुमराह करेगा, उस पूरे मोहल्ले को गुमराह करेगा। क्योंकि लोग कहते थे ये झूठ नहीं बोलता। आधी लाइन तौरात में बदली गई, आधी लाइन, हाफ सेंटेंस तौरात का चेंज किया गया। अब ये सेंटेंस जिसने चेंज किया, लोग उसको, कोई आम आदमी तो नहीं होगा, बहुत बड़ा आदमी होगा, मतलब यहूदियों का बहुत बड़ा खाखाम होगा, वो अपने मौलवी को खाखाम बोलते हैं, बहुत बड़ा खाखाम, बहुत बड़ा कोई अल्लामा, कोई बहुत बड़ा आयतुल्ला होगा जिसने ये सेंटेंस चेंज किया होगा ना। उसने क्या सेंटेंस चेंज किया कि आखिरी नबी जो आएगा वो किसकी नस्ल से होगा, इस्माइल की जगह पे उसने इसहाक लिख दिया। पूरी उम्मत को, उम्मत मूसा को इस बंदे ने गुमराह कर दिया, एक सेंटेंस यानी एक नाम बदलने के बाद, कि अल्लाह ने कहा वो नस्ले जबी से होगा। जबी कौन है? हजरत इस्माइल है। यहूदी क्या कहते हैं, जबी कौन है? इसहाक है। कह रहे इस्माइल के गले पे छुरी नहीं चली थी, इसहाक के गले पे छुरी चली थी। और नस्ल किससे बढ़ेगी? इसहाक से बढ़ेगी। रसूल खुदा ने जब अपना शजरा बताया, कहा मैं इस्माइल से हूं, यहीं पे इख्तलाफ बना, कहा नहीं वो इसहाक से होगा, इस्माइल से नहीं होगा। और खुदा ने कुरान में हजरत इब्राहिम का वाकया इसलिए नकल किया ताकि यहूदियों की आंखें खोली जाएं, वो इसहाक नहीं था, कौन था? इस्माइल था। आधा सेंटेंस बदलने से लोगों का दीन तबाह बर्बाद हो गया। एक लफ्ज है, कहा मन कुंत मौला हो फहाजा अलीयुन मौला, मुफ्ती और मौलवी ने मौला का माना बदल दिया, उम्मत को बोला मौला का मतलब है दोस्त। एक सेंटेंस बदलने से पूरी उम्मत अली की विलायत की मुनकिर हो गई ना। अब ये कौन बोल रहा है? आम आदमी नहीं, ये जाले हदीस का काम मुझसे और आपसे नहीं करवाया जाएगा, बड़े बड़ों से करवाया जाएगा। अय्याम फातिमा मेरा खमसा है, जिसमें तीन यहूदियों का मैंने जिक्र किया जो मुसलमान बने, अबू हुरैरा, काबुल अहबार, एक और बंदा, ये पहले यहूदी थे बाद में मुसलमान बने। इमाम खुमैनी अबू हुरैरा के हवाले से, पहले सुनत इमाम अबू हुरैरा बोलते हैं ना, सहाबी रसूल है। इमाम खुमैनी सख्त तरीन नकात थे अबू हुरैरा के। जब हुकूमत इस्लामी आई, उन्होंने कहा जो मौलवी अबू हुरैरा जैसे हैं ईरान में, उनके सरों से अमामे उतारे जाएं, क्योंकि हमारा अकीदा है कि हदीसों में रद्दोबदल किया गया है। इस पर एक पूरा बाब है, पूरा एक इख्तलाफी बहस है जाले अहादीस के अतबार से, सारे तो कोई मासूम नहीं है। तो एक लफ्ज जो बदले, अब वो कौन बदल रहा है, ये अहमियत होती है।
एक बंदा जो पूरा माशरा कहता है ये सच्चा है, अब सच्चा आदमी जब झूठ बोलता है ना माशरा तबाह हो जाता है। एक रेड़ी वाला झूठ बोले मसला नहीं है, मूसा का सगा कजन है ना कारून, बड़े बड़े आबिद बनी इसराइल के जब झूठ बोलते हैं तो माशरा तबाह होता है। तो अब देखो शैतान छोटे छोटों पे मेहनत नहीं करता, वो बड़ों पे मेहनत करता है। उसको पता है मैंने मुफ्ती को गुमराह कर दिया तो पूरी कौम क्या हो जाएगी, गुमराह हो जाएगी। अन्नास अला दीन मुलूकहिम, लोग अपने हुक्मरानों के दीन पे होते हैं, तभी दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें आप पे कम मेहनत करेंगी। किस पे मेहनत करेंगी? हुक्मरानों पे। वो गुमराह हो गए, कौम गुमराह हो गई। सेलिब्रिटीज, बड़ा खतरनाक शोबा है सेलिब्रिटीज का, शिया सेलिब्रिटीज, अहले सुन्नत की सेलिब्रिटीज जिनके 5-5 मिलियन, 2-2 मिलियन, 1-1 मिलियन फॉलोवर्स हैं, उनके ऊपर हाथ रखा जाता है, इसे गुमराह करो सारे जवान गुमराह हो जाएंगे। इसके कपड़े, इसका हुलिया, इसका बोलना, इसका तर्ज, इसका तरीका, इसका फैशन, पूरी दुनिया, पूरी कौम जो उसके फॉलोवर हैं उसके पीछे। तो ये फॉलोइंग बड़ी खतरनाक है कि बंदा शोहरत की टॉप पर हो और वहां से गिरे, क्योंकि वो पूरी कौम को गिरा देता है। कहते ना जब मौलवी फिसलता है तो पूरी कौम फिसल जाती है। तो असल जिम्मेदारी, तभी खुदा ने उलमा सू की मजम्मत की है, फरमाया पहचानो साहिबान अक्ल को, अगर अक्ल अव्वल कोई है तो मुस्तफ़ा है, और रसूल के बाद इस दुनिया में अगर कोई साहिब अक्ल है, अक्ल कुल जिसे बोला जाए, वो मोहम्मद और आले मोहम्मद है। सलवात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद। अल्लाह की दरबार में चलें, शहदाए करबला को पुरसा दें और ये दुआ करें कि खुदा वो अक्ल हमें नसीब करे जो इसने मोहम्मद और आले मोहम्मद को अता की, जो असहाबे अहले बैत को अता की। आयतुल्ला मुक़द्दस अर्दबेली के लिए मशहूर था। अब बयान करने का मकसद ये नहीं कि ये हमारे लिए भी कोई हुज्जत है, नहीं, हर आलिम का एक अपना तरीक़ा, एक अपना तरीक होता था। आगा मुक़द्दस अर्दबेली कभी भी एक रात भी करबला रुके नहीं। जब भी जारते इमाम हुसैन के लिए जाते थे, जितनी देर रहते थे इमाम हुसैन के हरम में इबादत करते रहते थे। जब बिल्कुल थक के निढाल हो जाते थे फिर नजफ़ की तरफ रवाना होते थे। तो किसी ने आगा मुक़द्दस अर्दबेली से पूछा कि आप रुकते क्यों नहीं। हमारे कई ऐसे उलमा थे जब इमाम के हरम में जाते थे दुआ करते थे कि मौला वो दुख, वो तकलीफ़ जो आपने महसूस की हमें भी थोड़ा महसूस कराइए। आगा शुश्तरी, सैयद बहरुल उलूम, जिन्होंने वाकईन करबला के वाकयात को अपनी आँखों से देखा। मुक़द्दस अर्दबेली कहते हैं उस दिन मैंने जब पहले जाता था तो मैंने पहली बार इमाम हुसैन को ये बोला कि मौला मैं भी आपकी उस तकलीफ़ को महसूस करना चाहता हूँ। तो फरमाते वो मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात थी करबला में, कि जब मैं उस रात को सोया तो मैंने अपने कानों से बीबी ज़ैनब के रोने की आवाज़ें सुनी। कहते हैं वो दर्द था सैयदा ज़ैनब के रोने में कि अगर खुदा का हौसला न होता तो शायद मुक़द्दस अर्दबेली का कलेजा फट जाता। कहते हैं उस दिन के बाद मैं करबला में कभी रुका नहीं। 2-3 जवान, एक आईएसओ का जवान था, कह रहे थे मौलाना जब कैंप लगता था शुरू में, बड़े तबलीगी कैंप होते थे, तो कह लें दुआए कुमैल चल रही थी, दुआए कुमैल के बाद मौलाना जैसे मैं सो गया, बहुत रोया इमाम हुसैन के मसाइब पर, मैंने ख्वाब के आलम में देखा कि मेरा बदन गोया सरजमीन करबला पे पड़ा हुआ है और गोया मैं शहदाए करबला में से हूँ। अब कहते हैं बदन पड़ा हुआ था लेकिन उठने की ताकत नहीं थी, आंखों से देख रहा था कि जालिम इमाम हुसैन पे तीर फेंक रहे थे। कहते वो कैफियत मेरी ख्वाब में होगी। इसके दोस्त कहते हैं 10 लोग इसको पकड़ने वाले थे लेकिन इसके बदन में इतनी ताकत और जुम्बिश आ गई थी
कहते गोया मेरा दिल फट जाता। अब कह रहे जब घोड़े दौड़े ना तो मैंने महसूस किया कि घोड़े मेरे बदन से दौड़ गए, इवन उनकी टांपें जब मेरे सीने पे पड़ी मैंने वो तकलीफ भी महसूस की। फिर मैं सोच रहा था कि जब ये इमाम हुसैन के बदन से दौड़ाए गए होंगे तो इमाम हुसैन पे क्या गुजरी होगी। तो उस लई ने कहा ना कि इब्ने साद जब मैंने हुसैन के बदन पे घोड़े दौड़ाए, क्योंकि अरबों के यहाँ दो घोड़े होते थे, एक जंग के लिए एक लाशों को पामाल करने के लिए, जब लाशों को पामाल करना चाहा तो वो घोड़े लाए गए, वजनी घोड़े होते थे, पांवों में सुम लगाए जाते थे। तो फख्र से कहने लगा इब्ने साद जब मैंने घोड़े दौड़ाए तो मैंने कानों से हुसैन की पसलियों के टूटने की आवाजें सुनी। बीबी जैनब से पूछा गया ना, बीबी 11 मुहर्रम को आपने खुद को ऊंट से क्यों गिराया? फरमाती है मैं देख रही थी कि सज्जाद अपने बाबा को देख रहा है। फरमाती है थोड़ी देर और देखते तो शायद सज्जाद की रूह परवाज कर जाती, चेहरा दूध की तरह सफेद हो गया था। तो मैंने खुद को ऊंट से गिराया ताकि सज्जाद की तवज्जो बाबा के बदन से हटे और पुफी की तरफ आ जाए। इमाम देखे तो रूह परवाज कर जाए। तभी छठे इमाम फरमाते हमने अपने शियों के सीनों पे 6 पर्दे डाल दिए हैं, अगर ये पर्दे न होते ये मसाइब सुनते और इनका दिल फट जाता। दिलों को करबला ले जाएं। आज ये रातें गुजर जाएंगी, एक हफ्ते के बाद आशूरा भी ख़त्म। जितना रिज्क ले सकते हैं इन 10 दिनों में अहले बैत के दर अहले बैत के सुफरे से हासिल करें। ऐसे सलाम करें जैसे सैयदा ज़ैनब ने भाई को किया, ऐसे सलाम करें जैसे जनाब जाबिर ने किया। अस्सलाम अला हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन बुलंदाबाद से अस्सलाम अला। सब मिलके अस्सलाम अला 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 औलाद अला सब मेरा सलाम रुबाब की उजड़े हुए मेरा सलाम अली असगर की नन्ही सी गर्दन पे मेरा सलाम अली अकबर के छलनी सीने पे
मेरा सलाम कासिम के टूटे हुए बसलियों पे, मेरा सलाम चार साल बच्ची के जलते हुए कुर्ते पे, मेरा सलाम मुस्लिम के जख्मी बदन पे, रिवायत के जुमले आए कूफे में जब कटी हुई गर्दनें आई, छोटे छोटे बच्चे जो बड़ों को देखते हैं वही काम दोहराते हैं, कूफे के बच्चे गर्दनों को पत्थर मारने लगे, नोके नैजा पे सरों को पत्थर मारने लगे, एक छोटे बच्चे ने पत्थर उठाया इमाम हुसैन को मारना चाहा, एक कटी हुई गर्दन से आवाज आई मेरे लाल न मार ये तेरा मौला है, बच्चा बड़ा परेशान हुआ कहने लगा ऐ वली ये खुदा तू कौन है के गर्दन कट चुकी है फिर भी बातें कर रहा है, आवाज आई मेरे लाल में तेरा बाबा हबीब बोले मजा जल्दी घर जाओ अम्मा को बुलाओ, कहो घर से चादरें लेके आए जहरा की बच्चियाँ मेरे अल्लाह, फरमाया अब्बास जी मेरे आका अब्बास जो बीबियां साथ चल रही है सबकी फहरिस्त बनाओ, जो बच्चे साथ चल रहे हैं सबके नाम लिखो, गाजी अब्बास फरमाते हैं मैंने नाम लिखना शुरू किए, सकीना का नाम लिखा, अकबर का नाम लिखा, कासिम का नाम लिखा, यहाँ तक के अली असगर का नाम लिखा, लेकिन जब सुगरा का नाम आया इमाम ने फरमाया अब्बा मेरी बेटी बीमार है सुगरा साथ न चलेगी, अब्बास बीबियों को कहो घर की चाबियां सुगरा के हवाले करें, मेरी बेटी बीमार है चारपाई सहन में रख ले, एक एक बीबी को कहो सुगरा से खुदा हाफिज करे, ये बच्ची सहन में बैठ गए, एक एक बीबी आती थी चाबियां सुगरा के हवाले करती थी, सीने से लगा के कहती थी खुदा हाफिज सुगरा,
लेकिन जब आप में सुगरा कुछ भी न कहते थे, आखिर में बीबी ज़ैनब की बारी आए, सीने से लगाया, रोकेगा खुदा हाफ़िज़ सुगरा, अगर जिंदगी रहे तो फिर मिलेंगे। रावी कहता है सुगरा ने दोनों बाएं पुफी के गले में डाले, रोके कहने लगी पुफी अम्मा मैं समझ गए मेरा बाबा वापस नहीं आएगा, पुफी अम्मा मैं यतीम हो गए, मैं समझ गई मेरा अकबर वापस नहीं आएगा। बीबी ज़ैनब को बड़ा प्यार आया, सुगरा इस बात का इलम मेरे अलावा हुसैन के अलावा किसी को नहीं, सुगरा तुझे कैसे पता चला तेरा बाबा नहीं आएगा, तेरा अकबर वापस नहीं आएगा, रोकेगा पुप्पी अम्मा मैं बीमार हूँ, मुझे रातों को नींद नहीं आती, आधी रात का वक्त था मैंने क्या देखा, आसमां से एक नूरी हमारे उतरे, इस हमारी से काले बुरके में बीबी बाहर आए, अपने सर पे खाक डाल के कहने लगे मेरे लाल हुसैन तेरी माँ जहरा तुझे कहाँ कहाँ रोएगी, अरे करबला में रोएगी या शाम के बाजार में या कूफे के बाजार में। बीबी ज़ैनब रोते रोते इमाम हुसैन के पास गए, फरमाया मेरी जान हुसैन, अगर सुगरा के न चलने की वजह उसकी बीमारी है, मैं ज़ैनब वादा करती हूँ सुगरा का ख्याल करूँगी, अपने हाथों से खाना खिलाऊंगे, लेकिन अगर कोई और वजह है हुसैन मुझे भी तो बताओ। इमाम ने फरमाया ज़ैनब मेरा भी दिल है सुगरा को लेकर चलूं, लेकिन मेरी मजबूरी समझो, बहन ज़ैनब जितने बच्चे चल रहे हैं किसी की शक्ल बाबा अली से मिलती है, किसी की शक्ल हसन से मिलती है, किसी की शक्ल नाना रसूल खुदा से, ओ बहन ज़ैनब मेरी सुगरा की शक्ल मेरी अम्मा जहरा से मिलती है, मैं इमाम इल्म गैब से जानता हूँ, मेरे जाने के बाद तेरे हाथों में रस्सियाँ तुझे शराबी के दरबार में, अरे मैं कैसे बर्दाश्त करूँ मेरी अम्मा की शबी बाजारों में फहराई जाए। मेरे अम्मा की शबी दरबारों में फहराई जाए। मौला हुसैन यशिया पे कुर्बान, आपकी गैरत पे कुर्बान, आपने बर्दाश्त न किया अम्मा की शबे पे कोई आ जाए, अल्लाह जाने हसन ने कैसे बर्दाश्त किया जब नजरों के सामने एक बंद गली में जालिम ने ज़हरा को तबाह जवा